लूज कर दूंगा ये ढीला बिल्कुल, ठीक है। फेस को इधर टर्न कर लो, गहरी सांस लो, छोड़ो। अब इधर करवट ले लो, उठ के इधर ये पैसे ले लो, ये इसको बैक उधर टर्न करो पीछे, फिर गहरी सांस लो, छोड़ो, उठ के बैठ जाओ। बैकवर्ड और करो, थोड़ा इधर टर्न हो गया बस के। अब आप इधर बैठ, ये पेन हो रहा है ना? हाँ हाँ ये ठीक है, क्या करें, पकड़ो इसे, ऐसा इसको ढीला कर, लूज कर लो। ठीक है, अब पैर इधर कर लो, ठीक है, उठ जाइए अंकल जी। अब कैसा लग रहा है, ढीला लग रहा है? बिल्कुल रिलैक्स लग रहा होगा।